बहुत दिनों से तेरे हाथ की कढ़ाई बिरयानी नहीं खाई। ओफो, अच्छा हुआ करी बनाने से पहले बता दिया। आप जाओ नहा कर आओ, मैं मस्त कढ़ाई बिरयानी बनाती है। क्या अभी मीटिंग करना है? एक मिनट रुको, बिरयानी बनाने को कहा बिना चखे ही चले जाओगे क्या? नहीं रे, लेट हो रहे, मैं रात को क्या खाता हूँ। रुको रुको रुको, मैं डिब्बे में भर देती हूँ, वक्त मिलेगा तब खा लेना। क्या हो गया पापा? अरे ऐसे कैसे? मैं फिसल गया बेटा। बिरयानी कैसी लगी तुमको मैडम? बहुत अच्छी है श्रीनू, एकदम बढ़िया। हेलो, कौन बोल रहे? अरे पापा अचानक से स्टूल से फिसल कर गिर गए हैं, शायद कंधे में बहुत गहरी चोट आई है, अस्पताल ले जाना पड़ेगा। मैं अभी जरूरी मीटिंग में हूँ, जैसे मीटिंग खत्म होती है आगे मिलता हूँ तुमसे। बस पहुँच के पापा। मम्मा देखो पापा।